हेलो फ्रेंड्स, आज हम बेबी हॉर्स चेयर की असेंबलिंग और अनबॉक्सिंग करेंगे। ये चेयर आप 12 मंथ्स टू 3 इयर्स के बच्चों के लिए परचेज कर सकते हैं या अमेज़ॉन पे इजीली अवेलेबल है। मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी जहाँ से आप विजिट कर सकते हैं। तो चलिए हम असेंबल करते हैं।
तो हमारा चेयर अब पूरी तरह से असेंबल हो चुकी है। अब आप अपने बेबी को रख कर सीट बेल्ट के साथ, सेफ्टी के साथ उसे झूलने के लिए रख सकते हैं। इसकी क्वालिटी हमें बहुत अच्छी लगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।